स्टैंडर्ड क्वालिटी के कलरफुल पटाखे। कलर स्मोकिंग धुआं छोड़ने वाले मतलब के पटाखे हैं। ये इसकी एक लड़ी आती है और लड़ी ये वैसी है जैसी पटाखों की आती थी। इसमें कलरफुल पटाखे हैं सब तरह के, जैसे मुर्गे की लड़ी आती है वो दिवाली वाली, ऐसे ही होली के पटाखे हैं स्मोकिंग के। आजकल ये बहुत ही फैशन में है। आप देख सकते हैं इसकी 10 पीस की लड़ी थी, जो कि ये पूरी लड़ी मुझे पड़ी है 350 रुपये की। आप देख सकते हैं 10 लड़ी इसके अंदर 350 रुपये की। ये स्मोकिंग पटाखे हैं कलरफुल, अलग अलग कलर के। ये देखिए आप, अलग अलग कलर के ये स्मोक होता है।